अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद होगा कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ अदरक की खतबद्दी। सर्दी का दिन आ गया है और सर्दी खांसी घर में सभी को हो जाते हैं ठंड से, बच्चे को बूढ़े को सभी को हो जाते हैं। आज मैं खतबद्दी बनाने जा रही हूँ और ये ऐसी मतलब कि घर की मतलब कि ये है नुस्खा है कि आप बड़े बच्चे बूढ़े जो भी खाएंगे आपका मतलब कि मतलब सर्दी 1 से 2 दिन खाएंगे और ठीक हो जाएगा, बच्चा या बड़ा बड़ा कोई भी हो ठीक हो जाएंगे। और मैं बनाने जा रही हूँ, आपको बता खतबद्दी बनाने के लिए मैं ली हूँ 100 ग्राम अदरक है और 150 ग्राम घी है और यहाँ पर मैं पीस के अदरक रखी हुई हूँ। तो मैं ये बनाने जा रही हूँ। अभी घी डालूंगी। ठीक है, 150 ग्राम अदरक है, 100 ग्राम घी है। हल्की सी घी गर्म हो गई है, मैं अदरक डालूंगी। लो फ्लेम पे मैं हल्के हल्के इसको थोड़ा फ्राई करूंगी। ज़्यादा तेज तेज आंच पे ये नहीं भूनूंगी, मैं हल्के हल्के आंच पे 5 से 10 मिनट तक मैं इसको भूनूंगी। अच्छे से पक जाएगी तब मैं इसमें चीनी डालूंगी। देखिए मैं 10 मिनट से हल्की हल्की आंच पे मैं अदरक अच्छा से इसको पूरा पका ली हूँ। अब मैं चीनी डालूंगी। 50 ग्राम चीनी है, मैं पूरा चीनी डाल दूंगी इसलिए कि अदरक थोड़ा कड़वा होता है तो बच्चा या बड़ा कोई तीखा लगेगा, मुंह में खा नहीं पाएगा। इसलिए मैं चीनी डाल रही हूँ। इसको भी अच्छे से 5 मिनट तक मैं पकाऊंगी और खाने में भी अच्छा लगेगा। हल्का लाइट गरम, कोई भी खाएगा तो हल्का गरम करके ही खाएगा, मुंह सहने लायक, जो मुंह जले नहीं। खाने से बहुत मतलब कि कफ सर्दी खांसी जो भी है सब 1 से 2 दिन में ठीक हो जाएगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इतनी अच्छी मतलब कि घर की नुस्खी है। बच्चा बड़ा सब खा लेगा, इसलिए चीनी मैं डाल दी हूँ। तीखा नहीं लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। ठंड के दिनों में अक्सर बच्चे लोग को सर्दी खांसी जुकाम बड़े बूढ़े सबको हो जाते हैं। ये बना के 1 से 2 दिन खा लेंगे, आपका सर्दी खांसी जितना कफ है सब ठीक हो जाए। 5 मिनट तक मैं अच्छे से पका ली हूँ चीनी डाल करके। मैं अब गैस बंद कर रही हूँ। देखिए इतने अच्छे से पक के हो गई है। एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करें और मेरा कमेंट बॉक्स में एक बार आप ज़रूर इस नुस्खे को ट्राई करें। कमेंट बॉक्स में आप बताएं कि कैसा लगा मेरा ये नुस्खा और लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।